अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद शिफ्ट वीडियो मिलती रहेंगी। माशाल्लाह ये सारी टाइडी बकरियाँ खड़ी मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह सारी 4 चेलें और सबकी अच्छी हाइट है माशाल्लाह, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके। और ये माशाल्लाह चीज़ें देखें, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी है माशाल्लाह सारी। और सारी 4 चेलें 13,000 के हिसाब से माशाल्लाह। इसमें गब्बन ज़्यादा गब्बन है और सारी खूबसूरत अच्छी हाइट लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल। और तो ये सारे हमारे और दे कुल टोटल 50 टेडी ये खड़ी हुई है माशाल्लाह। और सारी 13,000 के हिसाब से माशाल्लाह, टोटल 50 के 50। और चीज़ें देखें, क्वालिटी माशाल्लाह देखें बिल्कुल नायाब हीरे हैं माशाल्लाह सारे। और ज़्यादातर गब्बन है, टेडी बकरी है माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा फ़ायदा। और 3 माशाल्लाह 4 बच्चे देती है। और इसके 2 बच्चे हैं माशाल्लाह, देखें ये बकरी है और ये 2 नन्हे मुन्ने बच्चे हैं माशाल्लाह। इसके खूबसूरत चीज़ें खड़ी हैं, अच्छी हाइट है सबकी, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह। और तो ये सारे हमारे आए आँख से हमारे ये माशाल्लाह चीज़ें देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हैं सारी माशाल्लाह। और सारी 4 चीज़ें बिल्कुल माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, अच्छी हाइट है लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके है। और 13,000 के हिसाब से माशाल्लाह 50 चैडी है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हैं सारी माशाल्लाह। और सारी की सारी 4 सेल हैं बिल्कुल माशाल्लाह। ये चीज़ें देखें और क्वालिटी खड़े कान वाली माशाल्लाह, खूबसूरत चैडी माशाल्लाह। ये देखें सारी माशाल्लाह, सारी 4 सेल 50 के 50 13,000 के हिसाब से। जिस महीने भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। जिस महीने भी फार्म बनाना है इसमें माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है और खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। ये देखें माशाल्लाह चीज़ें हमारे सारे रख दे हमारे। ये देखिए माशाल्लाह, जिस महीने भी गोट फार्मिंग करनी है माशाल्लाह इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है माशाल्लाह। ज़्यादा इसमें गब्बन है और 13,000 के हिसाब से माशाल्लाह 50 स्टैडी है टोटल माशाल्लाह।